नमस्कार दोस्तों। गर्मियाँ आ गई है और अब फ्रिज के बिना रहना किसी के लिए भी संभव नहीं है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि किसने और किस प्रकार इस फ्रिज का आविष्कार किया? अगर नहीं तो आइए जानते हैं इस वीडियो में। 1750 के करीब स्कॉटलैंड के एक भौतिक विज्ञानी विलियम कुलेन ने खोजा कि रासायनिक प्रक्रियाएं किसी जगह से गर्मी को दूर कर सकती है जिससे वह जगह ठंडी हो जाती है। उस वक्त विलियम को इस बात का एहसास नहीं था कि इसी के आधार पर आगे चलकर आधुनिक रेफ्रिजरेशन तकनीक विकसित होगी। वैसे ऐसी खोज से पहले ही लोग चीज़ों को ठंडा रखने के लिए किसी उपकरण का नहीं बल्कि बर्फ़ का इस्तेमाल करते थे, जिसे आमतौर पर पर्वतों से लाया जाता था। इस बात का भी इंसानों को काफ़ी लंबे वक्त से पता था कि कम तापमान खान पानी की चीज़ों को बैक्टीरिया तथा अन्य खराब करने वाली चीज़ों से बचा सकता है। दिलचस्प है, प्राचीन काल में ही कई सभ्यताओं के लोग भोजन स्टोर करने के लिए ठंडी रहने वाली आइस हाउस जैसी इमारतों का निर्माण करते थे। इसमें सर्दियों में पड़ने वाली बर्फ़ को जमा करके उपयोग किया जाता था। यूरोप तथा एशिया में ऐसी इमारतें ईसा पूर्वी दूसरी शताब्दी पुरानी है, जिन्हें बनाने वाले कारीगरों के बारे में अब कोई जानकारी नहीं है। 1800 की शुरुआत में अमेरिकी इंजीनियर थॉमस मूर ने आइस हाउस का एक छोटा रूप तैयार किया। यह एक छोटा इंसुलेटेड चैम्बर था जिसे बर्फ से ठंडा रखा जाता था। अपने इस आविष्कार को थॉमस ने रेफ्रिजरेटर नाम दिया, हालांकि उसे आमतौर पर आइस बॉक्स ही पुकारा जाता था। आइस बॉक्स का आकार प्रकार आधुनिक रेफ्रिजरेटर जैसा ही था और आज भी कई लोग इसे आइस बॉक्स ही कहते हैं। तो आज की वीडियो में इतना ही। कमेंट करते हुए वीडियो कैसी लगी, अगर पसंद लेकर जाएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, क्योंकि मैं वीडियो चलाता रहता हूँ। तो मिलते हैं अगली वीडियो में।